वो ऐसे मेरे को अब ये डर लगने लग गया है कि रक्षाबंधन आएगा तो उस दिन मैं क्या करूंगी अब क्योंकि सरकार को तो तुरंत एक्शन लेना चाहिए था एफआईआर भी दर्ज नहीं हुई अभी तक वो पचास पैसा थी, थी, थी। कोई भी स्ट्रेस नहीं था वो इतना फ्रेंडली नेचर का था नोटी भी था ऐसा नहीं था कि सिर्फ पढ़ाई को लेके ही सीरियस रहता था बिल्कुल भी नहीं वो अच्छा शरारती भी करता था मजाक भी करता था और हमेशा हुआ ही रहता था मेरा तो मेरा भी का है मेरा और राजकुमार दोनों का ही तो, तो बस यही पढ़ा था स्थापना दिन आज गुजरात की स्थापना हुई थी 1960 में गुजरात के बारे में आप क्या लेके जाएंगे और क्या बता के गुजरात को जाएंगे नहीं तो मेरा भी जन्म यही कह है मेरा और राजकुमार दोनों का तो हमने तो बस यही पढ़ा था कि जननी और जन्मभूमि तो स्वर्ग से भी महान होती है हम गुजरात को लेके बहुत प्राउड फील करते थे दोनों ही कि है ना यहाँ पे इतने गांधी जी सरदार वल्लभ भाई पटेल इतने अच्छे अच्छे लोग यहाँ से निकले मुझे ऐसा लगता था कि हम दोनों भाई बहन भी कुछ बहुत अच्छा करेंगे और राजकुमार को लेके तो मैं हमेशा ही कॉन्फिडेंट रहती थी कि इसका जन्म वहां हुआ है तो ये अच्छा कुछ करेगा एक नरेशन चलाया गया कि राजकुमार मेंटली स्ट्रेस में था इसी वजह से ये सब हुआ ऐसा कोई भी स्ट्रेस नहीं था वो इतना फ्रेंडली नेचर का था नोटी भी था ऐसा नहीं था कि सिर्फ पढ़ाई को लेके ही सीरियस रहता था बिल्कुल भी नहीं वो अच्छा शरारती भी करता था मजाक भी करता था और हमेशा हंसता हुआ ही रहता था तो डिप्रेशन जैसा या ऐसी कोई स्थिति उसके साथ हो ही नहीं सकती कभी नहीं हो सकती वो उसके फ्रेंड से आप बात करोगे तो वो यही बोलते हैं कि दीदी आप है ना हम लोग अगर कुछ टेंशन में होते थे ना तो रात से बात करते थे तो हमारी टेंशन दूर हो जाती थी वो इतना अम, फ्रेंडली नेचर का था तो डिप्रेशन जैसी कोई बात नहीं और डिप्रेशन के लिए कोई वजह ही नहीं थी क्योंकि यूपीएससी करना उसका खुद का ड्रीम था उसको किसी ने प्रेशराइज भी नहीं किया था कि तुझे करना पड़ेगा या ऐसा कुछ भी तो डिप्रेशन की कोई वजह ही नहीं सबसे ज्यादा क्या याद करते हैं आप राजकुमार के बारे में वो ऐसे मेरे को अब ये डर लगने लग गया है कि रक्षाबंधन आएगा तो उस दिन मैं क्या करूंगी अब क्योंकि वो साल छोटा था ना तब भी दस दस रुपए रोज इकट्ठा करता था कि राखी के दिन दीदी को दूंगा पैसे ऐसे और हम लोग दिल्ली हम जब भी रक्षाबंधन मनाते थे हम सब साथ में हो जाते थे सब अलग-अलग जगह रहते थे तो दिल्ली कोचिंग कर रहा था तो हम दोनों बहनें वहां दिल्ली गए उसने वो राखियां अभी भी संभाल के रखी है वो मुझे बस एक ही चीज का डर है कि बस रक्षाबंधन का त्यौहार अब नहीं आया है क्योंकि वो चीज मैं बिल्कुल भी नहीं संभल कर पाऊंगी क्या चाहते हैं आप सरकार से सरकार को तो तुरंत एक्शन लेना चाहिए था एफआईआर भी दर्ज नहीं हुई अभी तक वो इंसान खुलेआम घूम रहा है उनकी उसकी मम्मी को उनकी बहन को सबको ये पता होना चाहिए कि ये लोग कैसे फेस कर रहे हैं चीजें हमने हमारा भाई खोया है मेरी मम्मी रात को उठ उठ के राज के नंबर पे फोन करती है कि राज फोन उठाएगा लेकिन अभी उनकी कैसी स्थिति हो गई है ये उनको भी फील होना चाहिए कम से कम कि कैसा होता है तो सरकार को तो तुरंत एक्शन लेना चाहिए था कि और सत्ता पक्ष से है तो तुरंत एफ करनी चाहिए थी कि नहीं हमारे एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए था कि हमारी सरकार जो है वो चाहे कोई भी हो उसको बख्शेगी नहीं तो उनको एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए था तुरंत सीबीआई के लिए जांच करनी चाहिए थी तुरंत एफ आई आर होनी चाहिए थी आज इतने दिन हो गए लेकिन अभी भी हमें जगह जगह सब जगह भटकना पड़ रहा है ऐसा क्यों और जैसे कि अभी उस दिन जब ये सब लोग गए थे गोंडल तब जब पुलिस उसमें फरियादी बनी थी तो ऐसे ही पुलिस को इसमें भी फरियादी बनना चाहिए था किसी को कि भाई आप इसके ऊपर भी करो ये ये चीज है મોદીજી પચાસ પૈસાનો પત્ર બહેનોને લખવા માટે તમે કહ્યું હતું આ બેનનો આ પત્ર પચાસ પૈસાનો નથી પાંચસો નો સમજી અને ગુજરાતમાં કંઈ થઈ શકતું નથી એ દેખાય આવે છે એક વ્યક્તિ તટસ્થ તપાસ માંગે છે દૂધ ને દૂધ અને પાણીને પાણી સાબિત કરી બતાવે સરકારે એવી માંગણી કરે છે આ મહિલા રડે છે કારણ કે એને ભાઈ ગુમાવ્યો છે અને ગુજરાતના મુખ્યમંત્રીને લોકો દાદા કહે છે કયા દાદા હશે નથી ખબર કારણ કે અમારા શહેરમાં ગુંડાને પણ દાદા કહેતા હતા